तो दोस्तों, तो कैसे हो आप। स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ड्रीम 11 बेस्ट टीम में। तो गाइस, आज हम कवर करने वाले हरिकेन्स वर्सेस स्टार के होने वाले बिग बैश के मैच के बारे में। ठीक है, और साथ ही साथ अपने देखते हैं अपनी ड्रीम 11 की हेड टू हेड की टीम, और साथ ही साथ देखते हैं पिच रिपोर्ट। ठीक है, तो पिच बढ़िया होगा आज के मैच का। आज के मैच का पिच न्यू है, ग्राउंड न्यू है, औरोरा स्टेडियम पे मैच होने वाला है। ठीक है, और अच्छा पिच है यहाँ का, और न्यूट्रल विकेट हो गया यहाँ पे। और लास्ट मैच गए जहाँ पे खेला गया था 2018 में, वो भी बीबीएल का ही था। और लास्ट मैच में स्पिन गेंदबाजों ने 5 विकेट निकाली थी और फास्ट बॉलर्स ने 7 विकेट निकाले। तो न्यूट्रल विकेट हो गया आज यहाँ पे। ठीक है, और देखते हैं अपनी ड्रीम 11 की टीम। मैं अब सबसे पहले मेरी हेड टू हेड की टीम दिखाता हूँ, साथ ही साथ आपको ग्रैंड लीग के पिक्स बता दूंगा। ठीक है गाइज, विकेट कीपर सेक्शन में मैं लेके जा रहा हूँ बेन एमसी डॉर्मट के साथ। ठीक है, आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो पीटर हैंड्सकॉम्ब को। ठीक है, स्मॉल लीग में मैं इनके ही साथ जा रहा हूँ। ठीक है, 78% जनता ने इनको लिया और इनका फॉर्म भी अच्छा है और बैटिंग भी अच्छी कर रहे हैं। ठीक है, बैटिंग सेक्शन में लेके जा रहा हूँ डेविड मिलर। बेली का फॉर्म अच्छा नहीं है, बेंडंग भी बहुत अच्छे होंगे। ठीक है, लेकिन मैं इनको नहीं लेके जा रहा हूँ, इनका अच्छा है। ठीक है, बैटिंग अच्छी करते और एंड तक खेलते अच्छे, लेकिन मैं इनके साथ नहीं जा रहा हूँ। सीजे वेल इनको लेके जा रहा हूँ मैं। ठीक है, एंड एच कार्टरेट, इनको इन 3 बैट्समैन को लेके जा रहा हूँ, क्योंकि गाइस क्या हो रहा है, मेरे को क्रेडिट का बहुत इश्यू आ रहा है इस मैच में। ठीक है, तो मैं 3 ही बैट्समैन लेके जा रहा हूँ जो कि ठीक ठाक खेलते और ठीक ठाक पॉइंट देते थे। अच्छी फॉर्म हो सकती है कि अच्छे बैट्समैन भी हो सकते यहाँ पे है। डंक भी अच्छे, बहुत अच्छे खेलते हैं। ठीक है, तो मैं ये 3 बैट्समैन को लेके जा रहा हूँ गाइस। ठीक है, आप ख्याल रखना कि आप ग्राइंडिंग में ट्राई कर सकते हो डंक को भी। ठीक है, ऑलराउंडर सेक्शन में बहुत अच्छी पिक्स है आज गाइस, और मैं चारों ऑलराउंडर को लेके जा रहा हूँ क्योंकि बहुत अच्छे होंगे चारों ऑलराउंडर उसमें से डार्सी शॉट ओपन करते हैं और एम स्टोनिस भी अच्छी बैटिंग करते हैं। ठीक है, डार्सी शॉट को मैं लेके जा रहा हूँ, स्टोनिस को भी लेके जा रहा हूँ, क्योंकि स्टोनिस का लास्ट मैच बहुत अच्छा गया था और वो बहुत अच्छा परफॉर्म किया था उन्होंने। मैक्सवेल को इनकी तो बात करना ही अलग है, बहुत अच्छा। और फ्लॉकनर, इन 4 ऑर्डर के साथ मैं लेके जा रहा हूँ गाइस। ठीक है, आप ट्राई कर सकते हो बैट्समैन को, और ऑलराउंडर को आपको स्किप करना पड़ेगा, लेकिन मैं ये रिस्क नहीं लेके जा रहा हूँ। ठीक है, मैं ये चारों ऑलराउंडर को लेके साथ जा रहा हूँ, क्योंकि ये बैटिंग भी करेंगे और साथ ही साथ बॉलिंग भी करेंगे और विकेट भी निकाल देंगे। ठीक है, बॉलिंग सेशन में देखते हैं, मैं ही लेके जाना चाहता हूँ जंपा को, लेकिन क्रेडिट के कारण मैं उनको नहीं लेके जा रहा हूँ। ठीक है, आर मेरिडिथ, इनको मैं लेके जा रहा हूँ। ठीक है, लास्ट मैच में 3 विकेट निकाली थी आर मेरिडिथ ने और अच्छी अच्छी बॉलिंग की थी। ठीक है, तो मैं इनके साथ लेके जा रहा हूँ इनको। ठीक है, क्यू अहमद बहुत अच्छे बॉलर्स है, और इनको 63 जनता ने लिया है, तो आप भी लेना अपने हेड टू हेड के टीम में। ठीक है, और साथ साथ इस मैच में क्रेडिट का बहुत इश्यू आ रहा है, तो मैं 4 ऑलराउंडर नहीं मिस करता, तो इन बॉलर्स और बैट्समैन को मैं स्किप कर रहा हूँ। थोड़ा थोड़ा क्रेडिट लो, क्रेडिट वाले ले रहा हूँ। ठीक है, ऑलराउंडर बेस्ट होंगे तो जो बैटिंग भी करेंगे और बॉलिंग भी करेंगे, तो बैट्समैन और बॉलर इन 4 ऑलराउंडर कवर कर देंगे उनको। ठीक है, तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो गाइस, झंपा, डंक और पीटर हैंड्सकॉम्ब को। ठीक है, और मैं यहाँ पे जा रहा हूँ कुल्टर नाइल को लेके जा रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि लास्ट मैच में उनका परफॉर्म इतना अच्छा नहीं था, लेकिन बहुत बढ़िया बॉलर है। लास्ट मैच में नहीं चले क्योंकि बॉलिंग बॉलिंग उन्होंने अच्छी डाली थी, लेकिन लास्ट मैच में इनको लक से विकेट नहीं मिला। ठीक है, 16% का परसेंटेज क्रेडिट सब लो हो चुका है, लेकिन बहुत अच्छे बॉलर हैं और मुझे लगता है आज ये विकेट निकालेंगे गाइज, तो मैं इनके साथ जा रहा हूँ। ये मेरी होगी ड्रीम 11 की आज हेड टू हेड की टीम। ठीक है, कैप्टन वाइस कैप्टन हम देखते हैं। कैप्टन में करने वाला डार्सी शॉट को और मैक्सवेल को वाइस कैप्टन करने वाला। फिलहाल मेरी तो यही फाइनल टीम होगी। टॉस के होने बाद मैं मेरी फाइनल टीम आपको बता दूंगा गाइज। ठीक है, मेरी फाइनल टीम में मेरे टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। ठीक है, ये मेरा टेलीग्राम का चैनल है गाइज। ठीक है, यहाँ पे मैं सब इन्फॉर्मेशन देता हूँ, यहाँ पे मैं सब टॉस के बारे में बता देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे मैं ग्रैंड लीग भी टीम देता हूँ, यहाँ पे फुटबॉल की भी देता हूँ खाली काल। और कल बीबीएल में गाइज हमारी ग्रैंड लीग जी विन हुई थी, मतलब मिनी ग्रैंड लीग थी वो। आप देख सकते हो 1 रैंक आया था, और 15 रुपीज़ की जो ग्रैंड लीग होती है उसमें भी 1 रैंक आया था। थोड़ा क्लैश हुआ था, लेकिन ठीक है 1 रैंक आया था। ठीक है, आप देख सकते हो गाइज। और जो ग्रैंड लीग होती है वीडियो वाली, उसमें भी अच्छा रैंक आया था। और स्मॉल लीग में भी मैंने जो यहाँ पे फाइनल टीम दी थी, तो ए टीम थी और उससे ऐसा विन हुआ गाइज, आप देख सकते हो। ठीक है, तो फाइनल टीम आपको चाहिए तो ये देखो, मैंने मेरी फाइनल टीम यहाँ पे डाल दी थी। ठीक है, तो इस मैच के भी मैं टॉस के बाद फाइनल टीम टेलीग्राम पे ही डालूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे चैनल की लिंक होगी, वहाँ पे आप ज्वाइन कर लेना गाइज। ठीक है, मेरे सब फाइनल टीम, जीएल की टीम और टॉस का सब रिपोर्ट कुछ
सब कुछ यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो मैं ग्रैंड लीग की टीम खासकर यहाँ पे डाल देता हूँ गाइस, देख सकते हो। फुटबॉल का, ऑलराउंडर का, सब मतलब ऑल स्पोर्ट्स का मैं यहाँ पे डाल देता हूँ गाइस, ठीक है। 17,000 मतलब 18,000 का भी कमी है अभी गाइस, 18,000 लोग जुड़े हैं अब यहाँ पे। तो आप भी जुड़ जाना, ठीक है। क्यों देर कर रहे हो, क्योंकि आपका ही फायदा होगा गाइस, ठीक है। बस आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कर देना और सब्सक्राइब ज़रूर करना गाइज, आप अगर नए हो। आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे चीज़ें लेके आऊँगा मैं। ग्रैंड लिस्ट के लिए टीम भी दूंगा और हेड टू हेड की भी टीम दूंगा गाइज, ठीक है। थैंक यू।